जी तो दोस्तों, गाड़ी आई है वर्कशॉप में, तो चलो निसार भाई से पूछते हैं इसमें क्या मसला है, ये क्यों आई है वर्कशॉप में। जी निसार भाई जी, ये गाड़ी वर्कशॉप इसमें मसला है कि गाड़ी चलते वक्त एक झटका मार रही है। तो इसको चेक करते हैं, इसके इग्निशन कोयल को भी चेक करते हैं, तो प्लगों को भी चेक करते हैं क्योंकि प्लग में या इग्निशन कोयल में कोई फ़र्क है। तो चलें देख लें, इसमें हम खोलते हैं, चेक करेंगे, फिर गाड़ी को ड्राइव टेस्ट भी करेंगे। इग्निशन कोयल वगैरह ऊपर से खोल लेते हैं। ये गाड़ी कौन सी है? ये सुजुकी स्विफ्ट है, 2015 मॉडल। सुजुकी स्विफ्ट 2015 मॉडल है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये इसकी इग्निशन कोयल है, कपड़ा दो, पानी है इसमें। अभी इस साइड से आकर दिखाई, देखें इसमें पानी गया हुआ है, ये देखें अभी भी मैं इसको खोला, ये देखें अभी इसमें पानी है, और इस प्लग में नीचे भी पानी है। मैं आपको दिखाऊं इसका मसला क्या है, ये अभी आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, देखिए इसमें जंग लगा हुआ है अंदर। तो अभी मैं प्लग को जैसे खोलूँगा, प्लग पानी की मदद से मैं प्लग को खोलूँगा, अंदर देखें इसमें पानी है। अभी देखिए ये मसला एक छोटा सा है, तो देखिए इसमें प्लग में पानी है। देखिए ऑनर को भी हम बता रहे हैं कि इसके प्लग में पानी है। कहीं से गाड़ी सर्विस करवाई है ना, तो इंजन के ऊपर सर्विस जब भी करवाएं तो कोशिश किया करें कि इंजन के ऊपर पानी कम मारा करें। अब ये प्रॉब्लम क्या है, पानी क्यों गया है, यहाँ से अंदर गया है, ये इसकी ये रबड़ें हैं ना, ये कमज़ोर हो गई हैं, तो इसके नीचे से पानी अंदर जा रहा है। देखें, ये आप मज़े की बात बताऊँ, ये देखें यहाँ पर निशान देखें रबड़ का, यहाँ पर निशान देखें, और ये यहाँ पर देखें निशान देखें, यहाँ पर निशान नहीं आ रहा। ये देखें, ये इसका मतलब है ये इसकी ये रबड़ है, ये लूज़ है, और ये वाली देखें ये भी ठीक है। तो इसी वजह से प्लग के अंदर पानी गया हुआ है, इस वजह से गाड़ी झटके मार रही है और मिसिंग कर रही है। तो अब देखिए इसमें कितना पानी निकलेगा। ये गाड़ी का एक बार हम आपको पूरा लुक भी दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये स्विफ्ट गाड़ी है। तो अभी देखते हैं ये कैसे फिक्स करते हैं, इसकी जो मिसिंग है और जो है झटके मार रही है जो ये गाड़ी। देखें दोस्तों, अभी मैं प्लग को खोलूँगा, तो देखें मैं जैसे ही इसको नीचे डाला, ये अभी पानी से भरा हुआ आएगा। ये देखें इसमें पानी नज़र आ रहा है, देखिए नज़र आ रहा है ना पानी, ये एक फॉल्ट है झटके मारने वाला। अब इसको हम खोलेंगे क्योंकि पानी प्लग पे चला जाएगा, तो हल्का सा सलब मारेंगे तो ये पानी सारा बाहर आ जाएगा। तो प्लगों को भी चेक कर लेते हैं। स्कैनर जो फॉल्ट हम चेक करते हैं, बगैर स्कैनर के फॉल्ट चेक करते हैं। विदाउट स्कैनर जो गाड़ी हम चेक करते हैं, हमारे पास स्कैनर नहीं है, कोशिश करेंगे इंशाल्लाह आगे लेने की, लेकिन विदाउट स्कैनर हम काम करते हैं। अभी जी, अभी ये देखें इसमें सारा पानी भरा हुआ है। ये देखें, ये सिर्फ सर्विस की वजह से ये प्रॉब्लम आई है कि पानी इसमें चला गया अंदर। तो अभी इसको सलब मारेंगे साफ। नहीं जगह तो स्कैनर भी कहना था। हां स्कैनर भी कहना है। देखो इसके बाद ये स्कैनर की बात नहीं, बात है स्कैनर कौन करेगा ना, स्कैनर नहीं पता लगेगा क्या है, मैनुअली एक्सेस करना पड़ेगा। देखें जैसे कि एक छोटा सा फॉल्ट था, फॉल्ट बिल्कुल क्लियर हो गया है। तो क्योंकि फॉल्ट आपको मैंने दिखा भी दिया है,
तो जो लोग भी हमारे चैनल को देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को ज़रा ज़रा शेयर किया करें ताकि और लोगों तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और ख़ास करके काम सीखने वाले लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन वीडियो है। और हम बगैर स्कैनर के काम करते हैं, हमारे पास अभी स्कैनर नहीं है इंशाल्लाह, फिर भी हम फॉल्ट ट्रेस कर लेते हैं, कोई मसला नहीं है। बंदे को जहन होना चाहिए, तो फॉल्ट ट्रेस करना कोई मुश्किल नहीं होता।